गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग। अभी सुबह के बजे 7:45। अभी जो करा यार ठंड बहुत है। चलो अभी नाश्ता करते हैं। CNC बिस्किट और नमकीन लेने जाते हैं। चलते हैं। गैलरी अजीब सी है ना। चलिए मिलते हैं आगे आपको। CNC लग रहा होगा आपको। धूप लग रही है, धूप बहुत जोर से यार। CNC और उसका नाश्ता आप आज को चाय से करके दिखाएंगे। चलिए गाइस, पहले बिस्किट देखते किसे नहीं निकलते इसमें। कुछ होना तो इतना बात करो तो काम कर। CNC का बिस्किट का मजा तो खाते हैं। नमक है इनमें, थोड़ा थोड़ा सा नमक है मजे। ले बिस्कुट ले ले। सोले निकले सोले। सुबह के नाश्ते में यार मजा आ रहा है। आप किससे नाश्ता करते हो सुबह, मुझे बताइए। मैं रोज इससे करता हूँ। CNC वर्सेस आलू भुजिया। आलू भुजिया का वही कुछ टेस्ट निकाला जाए। सीली सी है। किससे तो चाहिए ये CNC। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 चीज। इसमें 9 चीज है।
खत्म हो गया। नमकीन है ना अपन के पास। ये सुबह की डाइट है नाश्ते में मेरी, नमकीन और सीएनसी। दादी ने पूरा घर साफ कर दिया। मैं कूड़ा करने पे लग रहा हूँ इससे। दादी जी खिलाएंगे कूड़ा कर दिया तो। गाइस आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। अगले मिलते हैं अब अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। और नाश्ते में खाइएगा कुछ सीएनसी वाले 20 नमकीन और नवरत्न कुछ वगैरह खाइएगा।